नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस खास शो में जिसका नाम है जहरीला कफ सिरप। जी हाँ, देखिए देश भर में कई राज्यों में कफ सिरप बच्चों के लिए जहर साबित हुई है। राजस्थान के मध्य प्रदेश, तमिलनाडु तक और लगातार कफ सिरप से बच्चों की मौत ने हर किसी को हैरान करके रख दिया है। कफ सिरप पर अब सवाल ये खड़े हो रहे हैं, जिसके बाद देखिए कई राज्यों ने एक्शन लेना भी जो है वो शुरू कर दिया है। और ऐसे में राजस्थान और मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने से कई बच्चों की मौत होने के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी एडवाइजरी जारी की है। अब ऐसे में देखिए कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप ना देने की बात कही गई है। यह एडवाइजरी के तहत कुछ पॉइंट्स हैं जो हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसको केंद्र के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किया गया है। और इसके बाद देखिए मध्य प्रदेश में कुल मिलाकर के मृत बच्चों का जो आंकड़ा है वो 19 तक पहुंच गया है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की अगर हम बात कर ले तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेशों और वहां की सरकारों ने नोटिस जारी किया, जिसमें कफ सिरप के कारण बच्चों की जो मौत हो रही है उसके आरोपों की जांच करने की बात कही है। नकली दवाओं की बिक्री पर तत्काल प्रतिबंध लगाने का निर्देश तक जारी कर दिया गया है। और ऐसे में कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। अब ऐसे में देखिए कि याचिकाकर्ता ने दवाओं के निर्माण, परीक्षण और वितरण की व्यवस्था की सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज की निगरानी में जांच की मांग की है। बच्चों की मौत की जांच सीबीआई को सौंपने की भी इसको लेकर के मांग की गई है। जो याचिकाकर्ता है जो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं अपनी बातों को लेकर के। हालांकि देखिए बच्चों की जो मौत हुई है उसके बाद उनके परिवार में एक मातम का माहौल है। परिवार चाहते हैं जो जिम्मेदार है उस पर एक्शन हो, कड़ी कार्रवाई हो, ताकि आगे चल करके बच्चों की जिंदगी के साथ कोई खिलवाड़ नहीं कर सके। और यही मांग जो है याचिकाकर्ता की तरफ से की जा रही है सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाल करके। इस पर हम चर्चा का दौर भी चलाएंगे, लेकिन उससे पहले कुछ आंकड़े हैं जो हम आपको यहां पर दिखाना चाहते हैं कि किस तरह से देश भर में देखिए कफ सिरप को लेकर के एक अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। तो तमिलनाडु सरकार की तरफ से कफ सिरप पर जो है एडवाइजरी जारी की गई है, केरल से भी। और अगर हम बात यहां पर कर ले, पंजाब में देखिए कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बैन कर दिया गया। महाराष्ट्र सरकार ने भी इसको लेकर के चेतावनी जारी कर दी गई है। और हरियाणा से भी ऐसी ही खबर सामने अब आ रही है। वहां का भी स्वास्थ्य मंत्रालय जो है वो जग चुका है। अब ऐसे में देखिए कि जानलेवा है कफ सिरप, इसको लेकर के क्या कुछ हमारे पास डाटा है, आंकड़ा है, वो हम आपको दिखाते हैं। तो कफ सिरप से किडनी फेल हुई, किडनी फेल होने की वजह से बच्चों की मौत हो गई। किडनी की बायोप्सी में DEG मिला है। कोल्ड ड्रिंक और नेस्ट्रो DS सिरप बैन उसके ऊपर लगा दिया गया। तमिलनाडु सरकार की तरफ से जो जांच की गई है उसमें इस कफ सिरप के अंतर्गत जो है 48.6% जो है वो DEG जो है वो मिला है। और इस रिपोर्ट के आधार पर देखिए मध्य प्रदेश सरकार ने कोल्ड ड्रिंक पर रोक लगाई है, यानी कि ये जो कफ सिरप है उस पर अब रोक लगा दी गई है। ये अब इसकी बिक्री नहीं होगी, यानी कि जो DEG का हम जिक्र लगा कर रहे हैं वो यहाँ पर ज्यादा होने की वजह से ये किस तरह से जहरीला हो गया वो हम आपको अभी जानकारी इन आंकड़ों के जरिए, ग्राफिक्स के जरिए देख रहे थे। हमारे साथ एक बड़ा पैनल इसी पर चर्चा करने के लिए जुड़ा है। डॉक्टर हनीश बजाज बच्चों के चिकित्सक हैं, वो हमारे साथ कुछ देर में जुड़ रहे हैं। डॉक्टर राहुल भार्गव हेमेटोलॉजिस्ट हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बोन मैरो ट्रांसप्लांट विशेषज्ञ भी है। संदीप दुबे हैं, राजनीतिक विश्लेषक, वो भी जुड़ेंगे। रेखा सिंह एडवोकेट है, सुप्रीम कोर्ट की है, वो भी हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है यहाँ पर डॉक्टर हनीश बजाज जी। आपके पास हम आए, लेकिन उससे पहले हमारी MPCG स्टेट हेड मुक्ता पाठक भी हमारे साथ जुड़ चुकी है। मुक्ता, सीधा हम आपका रुख करते हुए तो मुक्ता के पास हम चलेंगे पूरी जानकारी लेने के लिए, लेकिन हनीश जी आपके पास माफ कीजिएगा, डॉक्टर राहुल भार्गव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। डॉक्टर राहुल भार्गव, बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस चर्चा में। सबसे पहले आपके पास आते हुए जो DEG का जिक्र किया जा रहा है, जो जांच में अभी तक निकल करके सामने आ गया कि ये 48% से ज्यादा, तो ऐसे में ये कितना ज्यादा खतरनाक और आखिरकार इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? डॉक्टर राहुल, आवाज पहुंच रही है? जी माफ कीजिएगा, डॉक्टर हनीश जी आवाज पहुंच रही है? यस यस। जी जी। डॉक्टर हनीश जी, इसी चीज को, क्योंकि DEG
जो है वो यहाँ पर ज्यादा बताया जा रहा है, 48% से एक्स्ट्रा, और यही वजह है कि ये दवा जहर में बदल गई। तो इसके पीछे और इसकी जिम्मेदारी आखिरकार किसकी बनती है? देखिए, जो भी इंसिडेंस हुआ है ये हम सबके लिए दर्दनाक है। 14 बच्चों की जान चली गई। अब हम चर्चा कर रहे हैं तो देखो, इसमें हम सबकी जिम्मेदारी बनती है। सिर्फ डॉक्टर की लापरवाही पे हम डिस्कशन नहीं कर सकते। हम्म। उन पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी बनती है जो ओवर द काउंटर खांसी की दवाई को खरीदते हैं और उनको टॉफी की तरह यूज करते हैं। मैं सभी पेरेंट्स से बार बार कहना चाहूंगा, आपके माध्यम से भी, कि खांसी की दवाई, खांसी के बहुत सारे कारण होते हैं। अपर एयरवे इन्फेक्शन है, चेस्ट इन्फेक्शन है, लंग्स में है, ब्रेन के कारण है, बहुत हम्म। सारे कारण होते हैं। हमें खांसी की दवाई को ऐसे ही नहीं यूज करना चाहिए। दूसरी चीज, हमें अगर कोई पीडियाट्रिश जी। दूसरी चीज, हमें अगर कोई दवाई लेनी है या हमारा बच्चा बीमार है तो हमें हमेशा पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करना चाहिए। जो कि आजकल लोग करने अवॉइड करते हैं कि यार खांसी तो है, हम दवाई ले लेते हैं, ठीक हो जाएगी। हम्म। पर सिर्फ उस दवाई के कंपोनेंट का इशू नहीं है। इशू है उस दवाई में जो डाइथिलीन ग्लाइकोल पाया गया, जिसकी मात्रा बहुत ज्यादा थी, जो कि बॉडी में जाके एक कंपाउंड बन जाता है और जो कि किडनी को फेल करने में लेकिन डॉक्टर हेल्प हनीश, एक करता है। पेरेंट को क्या पता होगा कि डीईजी क्या है? एक पेरेंट्स कैसे समझेगा कि इसमें इसकी हमारी मात्रा जो ज्यादा है? ड्रग कंट्रोल बॉडीज हैं उनकी जिम्मेदारी भी बनती है। हम्म। कि आजकल हजारों कंपनियां हैं जो खांसी की दवाई को टॉफी की तरह बना रही हैं। देयर शुड बी सम चेक थ्रू की जो दवाई बन रही है उनकी प्रॉपर रेगुलेटरी बॉडी हो जो कि उनको चेक करे और फिर परमिशन मिले मार्केट में आने की। हम्म। ना तो डॉक्टर को पता है, डॉक्टर का काम है दवाई का प्रिस्क्रिप्शन लिखना, उसकी डोज को सही लिखना। पेरेंट्स हम्म। का काम है दवाई खरीद के उस दवाई को दे देना। तो अब ना तो पेरेंट को पता है उसमें डाइथिलीन ग्लाइकोल है, ना डॉक्टर को भी नहीं पता है, क्योंकि जो डॉक्टर उस दवाई को लिख रहा है उसमें उसके हिसाब से दो कंपोनेंट है, फिनाइलएफ्रिन है, क्लोरफेनिरामिन है। हम्म। अब उसमें डाइथिलीन ग्लाइकोल अगर 40-45% पाया जा रहा है तो ये तो डॉक्टर की भी जिम्मेदारी नहीं है, पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी नहीं है। लेकिन डॉक्टर देयर शुड हनीश, बी ऐसी सम भी चेक। जानकारी मिल रही है, हम चाहेंगे कि जब डॉक्टर की जिम्मेदारी नहीं है उस चीज को आप थोड़ा सा एक्सप्लेन यहाँ पर करते हुए, क्योंकि ये जो फॉर्मूला है ये बहुत पहले जो है बैन कर दिया गया था, यानी कि 2 साल पहले ही इस पेपर में बैन था। अब ऐसे में क्या डॉक्टर्स इस चीज का पता लगा सकते हैं कि किस फॉर्मूले के तहत, क्योंकि उसमें चीजें लिखी होती हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट है जो मिला करके इस दवा को जो है वो तैयार किया गया है, तो क्या डॉक्टर्स इस चीज की पहचान कर सकते हैं? ये देखो, उस ड्रग पे हमेशा मेंशन होता है कि कौन कौन से कंपोनेंट है। वैसे 2 साल से क्या, इवन 5 साल तक के बच्चों में हमें फिक्स ड्रग कॉम्बिनेशन नहीं देने चाहिए। गवर्नमेंट ने पहले भी एडवाइजरी जारी की थी हम्म। इसके रिगार्डिंग में। हम्म। और जनरली डॉक्टर्स अवॉइड ही करते हैं कि फिक्स ड्रग कॉम्बिनेशन नहीं देते हैं। हम्म। लेकिन जो वो फिक्स ड्रग कॉम्बिनेशन है वो थोड़ा ओवर सिडेशन कर सकता है, लेकिन डेथ आने के चांसेस जो होते हैं जनरली नहीं होते हैं। डेथ जो हुई है वो उस कंपोनेंट के कारण हुई है जो कि उसमें कंटेमिनेंट पाया गया और उसकी मात्रा इतनी अधिक कि उसने किडनी फेल तक कर दी। जी। हमारे साथ ये मुक्ता भी जुड़ चुकी हैं, और उसके बाद हम यहाँ पर जो है रेखा सिंह के पास भी आएंगे, एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट की। रेखा जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस चर्चा में। आपके पास हम आए उससे पहले मुक्ता, आपसे अभी फिलहाल क्या अपडेट है? क्योंकि हमने मुख्यमंत्री को सुना था, उन्होंने निर्देश दिया है कि सख्त से सख्त कार्रवाई हो। अब आगे इसको लेकर के क्या कानूनी कार्रवाई, और अभी तक कितनों की गिरफ्तारी जो है वो हो चुकी है? देखिए किरण, आपको बताना चाहूंगी कि मुख्यमंत्री लगातार जो है वो कह रहे हैं कि सरकार जो है संवेदनशील है और सभी कदम उठा रही है। हम्म। और मुख्यमंत्री जो है 2 दिन पहले छिंदवाड़ा गए थे, उन्होंने कहा मैं सभी पीड़ित परिवार से मिल के भी आया हूँ, सबको मैंने कहा है कि सरकार हर मदद जो हर संभव मदद करेगी। अब डिप्टी मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो नागपुर पहुंचे थे कल, और उन्होंने वहां पे जो जिन बच्चों का इलाज हो रहा है, जो अभी भी खतरे के उसमें हैं, उनसे वो मिले। और सरकार ने ये भी आदेश दिया है कि जितने भी बच्चों का इलाज हो रहा है अलग अलग जगह पे, उन सब के जो खर्चा है वो राज्य सरकार उठाएगी। और अब जो है राजेंद्र शुक्ल जो डिप्टी सीएम है और जो हेल्थ मिनिस्टर, वो छिंदवाड़ा पहुंचे और वो वहां पे डॉक्टरों से बात कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे डॉक्टर्स जो है वो हड़ताल जो है उसकी बात कर रहे हैं, काली पट्टी लगा के काम कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि डॉक्टर की कोई गलती नहीं, क्यों अभी तक एक डॉक्टर जो है उनको हिरासत में लिया गया, अरेस्ट किया गया है, और वो कहा गया कि उन्होंने ये सारे जो कोल्ड सिरप थे इनको प्रेस्क्राइब किया था, जिसके कारण बच्चों की मौत हुई। अभी तक का जो आंकड़ा, अगर मध्य प्रदेश की हम पूरी बात करें, छिंदवाड़ा की बात करें, बैतूल की बात करें, पांडुरंगा की बात करें, तो 20 बच्चों की मौत हो गई है। ये जो है आंकड़ा है, 20 बच्चों की मौत का आंकड़ा है। और उसके बाद जो है
अब राजेंद्र शुक्ल, जैसा मैंने आपको बताया, नागपुर भी पहुंचे, वहां पे मिले, और अब जो है वो छिंदवाड़ा पहुंचे और वहां पे जो है वो डॉक्टरों क्या से बात मुक्ता कर रहे ऐसा हैं। लग रहा है तो कि सिर्फ डॉक्टर की गिरफ्तारी पर ही ये मसला जो है यहीं तक रुक जाएगा? क्योंकि अभी तक में तो और भी गिरफ्तारियां हो जानी चाहिए। उस कंपनी को कम से कम जो है बैन तो किया ही गया होगा डेफिनेटली, उसके साथ साथ वहां पर भी जो है गिरफ्तारियां होनी चाहिए थी। क्या वो उसको बिल्कुल, लेकर के देखिए, अभी तक जो कोई जानकारी? तमिलनाडु जहां जी, तमिलनाडु जहां पे ये जो कफ सिरप थे जो मैन्युफैक्चर किए जा रहे थे, उसकी भी रिपोर्ट सामने आई है। और हम्म। वहां पे जो कंडीशंस, जिस कंडीशन में वो दवाएं बन रही थी, वो जो रिपोर्ट जो आई है, उससे जो है वो बहुत ही एक शॉकिंग रिपोर्ट है कि कैसे वहां पे पानी जो है, सिंपल चीज जैसी पानी है, उसकी भी सुविधा नहीं थी। तो हम्म। किस तरह के पानी का यूज किया जा रहा था इस तरह के कोल्ड सिरप को बनाने के लिए, और जो केमिकल मिलाया गया है उसका भी बिल नहीं मिला है, उसका बिल नहीं है, और वो कहाँ से लिया गया, बहुत सारी बातें हैं। तो जो मैन्युफैक्चर, जो तमिलनाडु में जहां पे ये कोल्ड कफ सिरप मैन्युफैक्चर की जा रही थी, हम्म। अब जो है कार्रवाई वहां पे होनी चाहिए। और वो वहां से जो जबलपुर में आई थी कटारिया डिस्ट्रीब्यूटर, वहां पे जो है उस डिस्ट्रीब्यूटर को, उस वहां पे जो है वो दुकान को सील कर दिया गया जिसने ये कफ सिरप को पहुंचाई थी। और उसके बाद हम देख रहे हैं मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें, तो ताबड़तोड़ जो है, जो ड्रग जो कंट्रोलर बोला, या ड्रग के जो टीम है पूरी, वो हर जगह हर दवाई दुकान में जाके जो है कफ सिरप जो बिक रहे हैं वो सब की जो है वो चेक कर रही है, वैलिडिटी क्या है, उसमें क्या केमिकल्स मिले हुए हैं। तो ये हम देख रहे हैं अलग अलग मध्य प्रदेश के अलग अलग जेलों। कल भोपाल में हुआ था, फिर बिल्कुल इंदौर मुक्ता, और में हुआ, देखिए अब ये फिर पूरा दमोह, मामला अलग सिर्फ अलग मध्य प्रदेश तक नहीं रह गया। तमिलनाडु में तो ये दवा बन रही थी, लेकिन इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश से भी मौत का आंकड़ा आ रहा है। राजस्थान से भी ऐसी खबर सामने आई है जो कि बहुत ही दर्दनाक है कि दवा जो हर किसी के लिए मरहम का काम, लेकिन अब जहर का काम करते हुए जहां पर मासूम बच्चे जो हैं वो अपनी जिंदगी से हाथ धो रहे हैं। हमारे साथ रेखा जी भी जुड़ी हुई हैं। रेखा जी, आपका जिक्र आपके पास आते हुए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में अब ये पूरा मामला चला गया है और ऐसे में जो याचिका करता है वो लिखते हैं और जो अपने याचिका में देते हैं कि ड्रग रिकॉल एंड फार्माको विजिलेंस पोर्टल जो है उसको एक तैयार किया जाना चाहिए। और इसी के साथ उनका ये भी कहना है कि रियल टाइम निगरानी हो पूरी दवाओं को लेकर के, और जो कंपनियां हैं वो दोषी पाई जाती हैं तो उस पर उनका लाइसेंस रद्द हो। इसी के साथ राष्ट्रीय दवा रिकॉल नीति का भी जिक्र उन्होंने किया और टॉक्सिकोलॉजिकल सेफ्टी प्रोटोकॉल का भी जिक्र उन्होंने किया है। लेकिन क्या ये सिर्फ एक याचिकाकर्ता को करनी चाहिए थी कि आप जब ये पूरा मामला उठ जाए कि याचिकाकर्ता ये सारे पॉइंट्स को रखे, क्योंकि ये सारे पॉइंट्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। एक दवा के मैन्युफैक्चरिंग से लेकर के उसको बाजार में और किसी को प्रिस्क्राइब करने तक में ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जो होने चाहिए थे। लेकिन क्या ये स्टेप्स उनको नहीं उठाना चाहिए था? या तो सरकार की तरफ से हो या फिर जो कंपनी है उनकी तरफ से हो। ये क्या सिर्फ जो है एक याचिकाकर्ता जब सुप्रीम कोर्ट में डालेंगे याचिका तो वहां से जब फैसला कुछ आएगा तब जाकर के ये चीजें जो है वो मान्य होंगी और फिर ये होगा? हाँ जी किरण जी, बिल्कुल आपने सही बोला। ये जो बच्चों की निर्मम हत्याएं हो रही है कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक पीने से, तो ये तो सबसे पहले जो आपने बताया कि सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी याचिका दायर हुई है, तो इसमें बच्चों की, अनगिनत बच्चों की कंटिन्यू मौत हो रही है। जितने भी राज्यों का मैंने आपके चैनल के माध्यम से आंकड़ा देखा है, ये अब छोटे बच्चे, नवजात शिशु बच्चे जो मर रहे हैं, ये बहुत ही दुखद घटना है। मैं तो देखकर मुझे बहुत ही हैरानी हुई कि इस पर सरकार को संज्ञान लेना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को भी कड़ी से कड़ी इस पर नतीजों को फैसले में लाना चाहिए। इसमें यही हो सकता है कि जितने भी सिरप के जितने भी प्रचार करते हैं, आजकल तरह तरह के मार्केट में दवाएं आ रही है, उसको कंसीड जो भी डिस्पेंसरी उसको करते हैं, या डॉक्टरों की भी मिली भगत होती है। सारों को मैं नहीं बात बोल रही हूँ, लेकिन उनकी भी कुछ होती है कि हम इस दवा को अप्रूवल दे रहे हैं। सब्स्टिट्यूट दवाएं ज्यादा मिल रही है, उन पर रोकथाम होना चाहिए। क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है, यूपी में है, एमपी, और जितने भी राज्यों की मैं बात करूं, केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक, एमपी, जितने भी, क्योंकि मोदी जी ने साफ कहा है कि जो भी प्राइवेट दवाएं हैं उसको लोग लेने से, हमारे मुख्यमंत्री ने इस पर भी बहुत संज्ञात किया और बहुत ही कड़ी निंदा, घोर निंदा की कि दवाएं इतनी मार्केट में महंगी मिल रही है, आप देखो।
और मैं आपको बता दूं कि ये घर घर की बातें हैं, लोगों की शिकायतें आ रही है कि जो दवा ड्रग्स टैबलेट है उसमें स्मेल ज्यादा आ रही है, तो कोल्ड ड्रिंक यानी इसमें ये भी बताया जा रहा है कि पानी में भी मिलावट है। तो आप सोचो कि मौत के आंकड़ा बढ़ेंगे, इस पर सबसे जी पहले बिल्कुल, देखिए रेखा जी, इमीडिएटली मुक्ता जी ने भी इसी का जहां जिक्र किया कि पानी भी वो जो कि दूषित है। यस यस, बिल्कुल आपने सही बोला, और बहुत ही काबिल तारीफ है कि आपके चैनल के माध्यम से सच को आपने रखा। हर एक को मैं नहीं बोल रही हूँ, बट वही वाला एक थॉट है कि अगर एक चीज सड़ जाए तो बाकी चीजों में भी बदबू आ जाती है। जैसे डॉक्टर जी ने भी इस चीजों को डिस्क्राइब किया, जो भी ब्रीफ मैं सुप्रीम कोर्ट का देख रही हूँ। तो मैं भी एक अधिवक्ता होने के नाते घोर निंदा करती हूँ और सरकार से मांग करती हूँ कि इन पर कठोर से कठोर इनको कानून सजा दिया जाए, और जितने भी डॉक्टरों द्वारा या प्रिस्क्रिप्शन पे लिखे हैं कि इस बच्चे को कफ सिरप पिलाया जाए, उन डॉक्टरों की सस्पेंड की मैं मांग करती हूँ और उनका लाइसेंस रद्द कराने की मांग करती हूँ। और सबसे बड़ी मांग सुप्रीम कोर्ट से यही है कि बगैर प्रिस्क्रिप्शन के दवा कोई भी डिस्पेंसरी का, जैसे आप या मैं गई, नॉर्मल सी बात है कि बच्चे को कोल्ड है, फीवर है, ये हर घर की कहानी है। तो मैं एक अधिवक्ता होने के नाते आपके चैनल के माध्यम से लोगों को जागरूक कराना चाहती हूँ कि इस तरह की खुदरे दवा ना खरीदे। प्रिस्क्रिप्शन दिखाकर जब डॉक्टर कोई लिखे तो पता चले ना कि इसमें हो क्या रहा है, इंटरनल इसमें किसकी मिलीभगत है। लेकिन ये चीजें हैं। रेखा जी, लेकिन ये जो अभी मौतें हुई हैं, मासूमों की मौतें हुई हैं, इसमें तो प्रेस्क्रिप्शन डॉक्टर की तरफ से लिखी गई थी ना। उन्होंने ही ये दवा को जो है रेकमेंड किया था कि आप अपने बच्चे को ये दीजिए। और वहीं देखिए डॉक्टर जो है यहाँ पर बता भी रहे हैं हनीश की, इसमें उनको क्या पता कि इसमें डीजी की कितनी मात्रा है, उनको जानकारी नहीं है। नहीं नहीं, जी मैं अपनी बात पूरा कर लूं प्लीज सर। जी जी। ठीक है, हाँ, डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन लिखा, ये कोई पहली बार ऐसा घटना नहीं डॉक्टर हो रहा है। राहुल, मैं आपके डॉक्टर ने पास आ लिखा। रही हूँ। मैं मैं पहले से मैम किरण जी बोल रही हूँ कि डॉक्टरों के ऊपर सबसे बड़ा नकाब कसने की जरूरत है। अपराध यहाँ डॉक्टर से लेकर डिस्पेंसरी से लेकर और जो भी ड्रग्स की जितनी लाइसेंसे है, आज आप देखो ना कि मैं दिल्ली एनसीआर में बैठी हूँ, या आप भी जहाँ पर जिस राज्य से बैठे हो देखोगे कि दवा की दुकानें अनगिनत। पहले क्या होती थी, दो चार दवाई की दुकान, कंटिन्यू दवा की दुकानें, जिसमें क्या ये कर रहे हैं कि सब्स्टिट्यूट बना के उसको मान्यता कर दे। तो इन लोगों पर मैं तो खुद बोल रही हूँ कि मैं कानून को रोज देखती हूँ, ऐसे कैसे जरूर मैं डॉक्टरों की देखती हूँ। सबसे पहले तो उनकी लाइसेंस रद्द हो कि इस तरह की प्रिस्क्रिप्शन पर उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो, ताकि वो मेडिकल से जब बायकॉट हो उनका, जब मेडिकल से हटे तो उनको पता चले कि हम बच्चों को मौत के घाट उतार रहे हैं। इससे निंदनीय बात क्या हो सकती है आपके लिए और हमारे लिए। जी, हमारे साथ यहाँ पर संदीप दुबे जी भी जुड़ चुके हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। आपका भी सर बहुत बहुत स्वागत है। और यहीं पर हमारे साथ डॉक्टर राहुल भार्गव जी भी जुड़ चुके हैं। डॉक्टर राहुल भार्गव जी, आपका भी स्वागत है। आप कहना चाह रहे हैं, आप तब से कुछ कह रहे हैं, आप अपनी बात को रखिएगा। आप तीन बातें समझिए जी। पहली चीज, पब्लिक दवाई और प्राइवेट दवाई कुछ नहीं होती। देश के कानून के अनुसार एक ही दवाई होती है जो दवाई दी जाती है। हमको ये बात समझना सबसे ज्यादा आवश्यक है। दवाई एक ही होती है, पब्लिक नहीं होती, प्राइवेट नहीं होती। मैं रेखा जी से पूछता हूँ कि क्या प्राइवेट सुप्रीम कोर्ट और पब्लिक सुप्रीम कोर्ट अलग होता है? कैसे आप बातें कर रही हो? दवाई कहीं भी देश में जो बनेगी उसकी गुणवत्ता एक होगी। पहली चीज, डॉक्टर के अधिकार में नहीं है कि डॉक्टर कोई दवाई लिखेगा। भारत सरकार की तरफ से अगर कोई दवाई इस देश में, इस देश की बाउंड्री में बिकती है, उसका प्रमाण होना जरूरी है, तभी वो बिक सकती है। मैं आज की तारीख में अपने घर में दवाई बना के बेच नहीं सकता, पहली चीज। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज समझना जरूरी है, ये कहती है कि दवाइयां महंगी होती है और सस्ती होती है। एमआरपी कौन डिसाइड करता है रेखा जी? एमआरपी डॉक्टर डिसाइड नहीं करता, सरकार डिसाइड करती है। सरकार ने भेदभाव किया हुआ है सस्ती दवाई और महंगी दवाई में, और आपको प्राइवेट लोगों के साथ में पब्लिक बोल बोल के डॉक्टरों को पब्लिक से लड़ा रही है। ये जामा है। एमआरपी, मिनिमल रेसिड्यूअल मैक्सिमम रिटेल प्राइस, कौन डिसाइड करता है? डॉक्टर डिसाइड करता है। क्या डॉक्टर एमआरपी से दवाई ज्यादा बेच रहा है? अगर आप दवाई की कंपनी का एमआरपी लिखा है, भारत सरकार कहती है कि उससे ज्यादा दवाई नहीं बेच सकते, अब आप उसमें डिस्काउंट चाहते हैं, तो भारत सरकार को बोलिए ना, अधिवेशन लाइए, कहिए सारी दवाइयां 10% के मार्जिन पे बंद कर दें। हमारे हाथ में तो प्रिस्क्रिप्शन नहीं है। एक दवाई 100 रुपए की, एक दवाई 1000 रुपए की, कैसे लॉ ऑफ द लैंड है ये?
ये बताइए। तीसरी चीज, डॉक्टर की कैसे गलती है? आपने 10 दवाइयां दी हैं, 10 दवाइयों में से मेरी चॉइस है, मैं कोई दवाई लिखूंगा, महंगी सस्ती मैं थोड़ी देख रहा हूं। अब उसमें आपने दवाई अच्छी लिखी सोच के, तो आपने कहा इसका पैसे का संबंध है, इसलिए डॉक्टर राहुल देखिए, ये सारी जी चीजें नहीं किरण जी, एक नहीं मिनट नहीं बोलने नहीं, दीजिए। एमआरपी आपने नहीं, बहुत ये सही गलत कहा, बात मैं है। इस आप बात से एग्री डॉक्टरों को, मैं करूंगी। डॉक्टर से खंडन करता हूं नहीं कि नहीं दवाई नहीं, निर्माता जो है, जो हाँ ड्रग कंट्रोल रहे हैं, उनकी ये सारी गलती है, क्योंकि गलत दवाई बिक रही थी, गलत दवाई बन रही थी, बनेगी तो बिकेगी। सिंपल सी बात है रेखा जी, डॉक्टर की कोई गलती नहीं है। डॉक्टर सारी दवाइयों में से 150 दवाइयां प्रिस्क्रिप्शन लिखता है, वो सरकारी डॉक्टर जो है, उसका पकड़दाना बिल्कुल खंडन करते हैं, बिल्कुल गलत है। और पब्लिक को आपके माध्यम से मैं बताना चाहता हूं, डॉक्टर नहीं, के लेकिन हाथ में डॉक्टर दवाई का डॉक्टर राहुल कोई नियम नहीं जी, है। आ रही हूँ संदीप जी, आ रही हूँ संदीप जी। डॉक्टर राहुल एक कोई छोटा सा सवाल, के डॉक्टर हाथ राहुल में ठीक है दवाई की गुणवत्ता का प्रमाण नहीं है। जो दवाई जी, मार्केट में लेकिन बिकती डॉक्टर है, राहुल एक उसका एक एक कहते हैं ना कि आप काफी ज्यादा नॉलेजेबल, क्योंकि एक मेडिसिन को आप समझ सकते हैं, उसके कंपोनेंट को देख करके एक डॉक्टर बहुत बहुत अच्छे से बखूबी चीजों को समझ सकते हैं कि ये देना चाहिए, प्रिस्क्राइब करना चाहिए। आ रही हूँ सर, आप ही से सवाल है सर, इसका जवाब भी आप ही दीजिएगा, संदीप जी भी बैठे हुए। तो क्या यहाँ पर डीजी की मात्रा ज्यादा है या कम है, या अन्य चीजें जो है वो सही नहीं है? और मार्केट में भी कई सारी बातें आती रहती होंगी, आप लोगों की तो डॉक्टर्स के साथ एक पूरा ग्रुप होगा जहां पर कंसल्ट चीजें होती रही होंगी, तो क्या ऐसे में ये जानकारी थोड़ी भी स्प्रेड नहीं होती कि ये जो जो कफ सिरप है वो सही नहीं है, इसको नहीं बेचना चाहिए? ये डिस्कशन तो होता होगा ना सर? जी बोलिए। ग्लाइकॉल अदृश्य है, वो आपकी मिलावट है, वो होनी नहीं चाहिए। अमेरिका में आखिरी बार 1937 में 140 बच्चे मरे थे। अगर मैं आपको दवाई कॉफ सिरप की ट्रेजेडी का हवाला देना लगूं, 1999 गाम्बिया, उज्बेकिस्तान, ये नई ट्रेजेडी नहीं है जो आज हम बात कर रहे हैं। ये सारी की सारी नियंत्रण करने की प्रक्रिया पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। आप डॉक्टरों को बलि का बकरा बनाना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट वाले ये बोल रहे हैं, मैडम कह रही है कि मैं डॉक्टरों को सस्पेंड करना चाहिए। अरे डॉक्टर को क्यों सस्पेंड करना चाहिए? डॉक्टर ने क्या किया उसमें? ये जो दवाई कफ सिरप है, आप देख के बता सकते हो कि इसमें नकली है कि असली है? आप पनीर का देख के बता सकते हैं रेखा जी ये असली है नकली है? ये गलती है नियंत्रण करने वालों की। तो डॉक्टरों पे इसका ठीकरा मत फोड़िए। ठीक है संदीप जी, आप अपनी बात को रखिएगा। देखिए, दिक्कत क्या हो रही है कि हम आपस में लड़ रहे हैं। हमें आपस में लड़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप डॉक्टर हैं, या हम वकील हैं, या हम न्यायालय हैं, या हम सरकार हैं, चिंता इस विषय का है कि ऐसी घटनाएं हमारे देश में क्यों हो रही हैं। ये तो होनी नहीं चाहिए, और इसको लेके हमें बात करना चाहिए कि इसका क्या सॉल्यूशन है। दिक्कत ये भी है किरण जी कि पूरे देश में हर कोने में फर्जी मेडिकल स्टोर भी हैं, फर्जी डॉक्टर भी हैं, और फर्जी तरीके से दवाई भी बन रही है। मिलावटखोरी भी एक बहुत बड़ी समस्या है इस देश में। न हम स्वीकार करने को तैयार हैं, न ये सरकार स्वीकार करने को तैयार है, न डॉक्टर साहब स्वीकार करने को तैयार हैं, न कचहरी कोर्ट वाले लोग स्वीकार करने को तैयार हैं। उसमें हम सब लोग रोज मर रहे हैं। कोई भी ऐसा सामान नहीं है जो मिलावटखोरी के अंतर्गत नहीं आ रही। हम आप सब रोज शिकार हो रहे हैं। हम लोग भाषण सुन रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, और हम अपने आप को दोष सिद्ध नहीं, दोष मुक्त चाहते कि हम सब लोग दोष मुक्त हैं। मेरी बहन रेखा ने ठीक कहा कि भाई विषय को तो आप समझिए। इस देश में हम सबका कंसर्न है। डॉक्टर साहब हमारे दुश्मन नहीं है, या वकील साहब हमारे दुश्मन नहीं है, ना सरकार हमारी दुश्मन है। दुश्मन ये सिस्टम में बैठे वो लोग हैं जो इस सिस्टम को खोखला कर रहे हैं, सिस्टम को खा रहे हैं। वो चाहे डॉक्टर के पद पे हो, या दवा बनाने वाली मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, या सरकार में बैठा हुआ कोई अधिकारी हो। आज जरूरत क्या है? इन सब लोगों को चिन्हित करके इनको सिस्टम से बाहर किया जाए, ताकि अच्छे लोग, ईमानदार लोग, स्वच्छ लोग सिस्टम के अंदर आए। अब एक अच्छा डॉक्टर क्यों चाहेगा किसी बच्चे की मृत्यु हो जाए, वो दवा लिखे ऐसा? अगर वो तो हमेशा चाहेगा कि वो बच्चा आया है जल्दी ठीक हो जाए। लेकिन अगर वो ठीक नहीं हो पा रहा है, या तो दवा की कमी है, या उस डॉक्टर की कमी है, या उस सिस्टम में जिसने दवा बनाई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, उसमें वो मिलावटखोरी करके बनाई। तो यानी विषय अब है ज्यादा मुनाफाखोरी। मैम इसको समझिए। हम सब लोग सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं। हम सब लोगों का एक ही कंसर्न है, हाय तौबा, कैसे पैसा मेरे जेब में आ जाए। वो चाहे हम डॉक्टर हों, चाहे हम वकील हों, चाहे हम नेता हों, चाहे हम अधिकारी हों। जिस पद पे बैठा व्यक्ति इतना लोभी और लालची हो गया है, मर कौन रहा है? आम आदमी, और आम आदमी के मासूम बच्चे। आम आदमी पीछा जा रहा है। बिल्कुल, आम आदमी मर रहे हैं और मासूम बच्चे मरे चले जा रहे हैं, चाहे वो इलाज के लिए हो या दवा लेकर के मर रहे हो। ये स्थिति अब हमारे देश में आ गई है। डॉक्टर हनीश, जो हम कह रहे थे लगातार, ठीक है,
जो आपके पास ऑलरेडी कफ सिरप है उसके बारे में हो सकता है डॉक्टर्स को जानकारी नहीं कि उसमें वो कंपोनेंट जो है वो कितनी मात्रा में है, क्या है, नहीं है, और डेफिनेटली नहीं पता होगा, हमें भी नहीं पता होती है। बहुत सारी चीजें हैं कि हमारे आसपास है, हमें मिलावटखोरी का पता नहीं होगा जब तक हम उसके सैंपल्स को नहीं भेजेंगे। लेकिन अब ऐसे में समझना इस बात को है कि किस प्रोसेस के थ्रू, क्योंकि याचिकाकर्ता ने कई सारे प्रोसेस बताए, तो क्या इसी प्रोसेस के थ्रू ही अगर कोई दवा डॉक्टर्स के पास पहुंचे या मेडिकल शॉप में पहुंचे तो ही फायदा होगा और तो ही अच्छी दवा जो है वो पहुंच पाएगी लोगों तक? मैम ऑब्वियसली आज हजारों मेडिकल स्टोर खुले हुए हैं, कोई भी बंदा दवाई बना के उसको स्टोर पे भी पहुंचा देता है, तो देयर शुड बी सम गाइडलाइन। ड्रग कंट्रोल ऑफिस की तरफ से एक प्रोसेस होना चाहिए, इस दवाई को चेक होके परमिशंस मिलनी चाहिए, तभी हम इस चीज को चेक थ्रू कर पाएंगे। अगर आज हम इस चीज पर चर्चा नहीं करेंगे और इसको इम्प्लीमेंट नहीं कराएंगे तो 2 महीने बाद 4 महीने बाद फिर से ऐसा इंसिडेंस होगा और फिर हम यहाँ पे एक विश्लेषण कर रहे होंगे कि आगे क्या किया जा सकता है। उसका कोई फायदा नहीं होगा। आज हमारे भी बच्चे हैं, आपके भी बच्चे हैं, ये सबके लिए दर्दनाक सिनेरियो हुआ है। 14 बच्चों की जान जाना कोई आसान चीज नहीं है। जिस माँ बाप के लिए उसका बच्चा खत्म हुआ है उससे जाके पूछिए, उसकी पूरी जिंदगी चेंज हो जाती है। बीइंग ए डॉक्टर हमारे लिए भी उतना ही संवेदनशील मुद्दा है जितना रेखा जी के लिए है, जितना दुबे जी के लिए है, जितना आपके लिए है। तो हम सबको इस पे गहराई से चिंतन करना होगा और जी। सरकार के साथ मिलके इस पे काम करना होगा कि कुछ एक चेक थ्रू गाइडलाइंस तैयार हो, जिससे कि हम इस तरह के इंसिडेंट, जिस तरह हमारा देश अब डेवलप नेशन जी। की तरफ बढ़ रहा है, अगर आज उस ठीक है, नेशन बहुत में जल्दी से रेखा जी 30 ड्रग्स हो सेकंड, रही है, तो बिल्कुल हमारे लिए सर, वक्त की खतरनाक। थोड़ी सी कमी है। रेखा जी, अब कोर्ट के सहारे क्या कुछ आगे चीजें हो सकती हैं, कानूनी तौर पर क्या शिकंजा जो है वो कसा जा सकता है? हाँ किरण जी, पहले तो डॉक्टर राहुल जी को मैं, अगर मेरी बातें कड़वी लगी हो तो उसके लिए रियली सॉरी। मेरे आपके ऊपर कटाक्ष करने का कोई ऐसा ये नहीं था। मैंने पहले बोला कि एक टोकरी में अगर एक आम सड़ जाता है तो बाकी आम में बदबू आ जाता है। आप रिस्पेक्टेड डॉक्टर है, डॉक्टर हनीरा जी भी रिस्पेक्टेड डॉक्टर है। मैं, हमारी लड़ाई आपकी और हमारी नहीं, ये लड़ाई तो आत्मसम्मान की है और ये लड़ाई कोर्ट की है। इसे सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट एसएलपी को देखेगा, सारे ब्रीफ को पढ़ेगा, क्योंकि हमारे जो सुप्रीम कोर्ट है जो जानवरों के ऊपर फैसला कर सकता है, अभी डॉग के ऊपर हम लोगों ने लंबे समय से कोर्ट में रहे, तो ये तो बच्चे, ये तो मनुष्य है, किसी ने अपने बच्चे को खोया है, तो सुप्रीम कोर्ट इस चीज को ठीक। बहुत ही कठोरता से देखेगा और राहुल जी, ऐसे बिल्कुल वक्त डॉक्टरों को नहीं है। लाइसेंस जी। रद्द की मैं मांग करती हूँ। और जितने भी डिस्पेंसरी से ये दवा बेचे गए हैं, जो लिक्विड दवा की ठीक है, है, मैं उसको ठीक है, बोलती हूँ कि सरकार उसको बैन करे बैन और करे, उसको बैन संज्ञात करे। में और ले। अभी तमिलनाडु में जिस कंपनी ने इसको बनाया है वहां की कंपनी पर अभी शिकंजा कस रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, डॉक्टर हनीश, रेखा जी, मुक्ता आपका भी हमारे साथ यहाँ पर जुड़ने के लिए, डॉक्टर राहुल हमारे साथ जुड़ने के लिए, और संदीप जी आपका हमारे साथ जुड़े, तमाम बातचीत के लिए अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।